वेलकम माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों अगर हमारे चैनल को देख रहे हैं तो लाइक और सब्सक्राइबर ज़रूर कीजिए ताकि अच्छी वीडियो बआसानी मिल सके। ये पट्टा चेक करिए, ये देखें। अरे इसको आज नहीं उड़ाया, बाकी कबूतर को आज हमने उड़ाया। अभी तक तो एक भी कबूतर नहीं बैठा, कबूतर भी खोल दिया। अभी 10 बज गया, सारे के सारे कबूतर ऊपर है। फिलहाल तो जो है ना एक कबूतर भी नहीं बैठा। अभी कुछ जाले में कबूतर मैं चढ़ाता हूँ, कबूतर सामने हो जाए एक दफ़ा, क्योंकि मौसम आज बारिश बहुत हुआ था सुबह, जिसकी वजह से कबूतरों कुछ ठंड पड़ गया कबूतरों को। ये कबूतर मैंने निकाला है, इसको थोड़ा सा ऊपर चढ़ाऊंगा कि तो कबूतर नज़र आ जाए। कबूतर बिल्कुल नज़र नहीं आता आसमान। और इनको ऊपर चढ़ाते हैं। क्योंकि कबूतर बिल्कुल गायब है। आज तो जो सामने फिर रहे थे वो भी आसमान में गया, वो भी नज़र नहीं आ रहा है। ताकि कुछ तो नज़र आ जाए। बिल्कुल एक कबूतर भी नज़र नहीं आ रहा है। और सुबह सुबह बच्चों को पड़क दिया जिन्हें पट्टे, लेकिन छत के ऊपर एक कबूतर भी नहीं है। अभी देखते हैं, थोड़ा कबूतर निकालें, शायद आ जाए नज़र। ये देखो, बाकी इसमें भी कम कबूतर बैठे हैं।